तो रात 12 बजे जब मैं चूचू वॉच करने सहन में गया तो चूजली मुझे थोड़ा सा ऑफ लगा, और जब उसको मैंने अंदर से निकाल के बाहर खड़ा किया तो उसने कोई हरकत नहीं की। और जब इसके पैरों के नीचे मैंने अपनी उंगलियां रखी तो इसको बहुत तेज बुखार था, और क्योंकि आज शदीद बारिश हुई है और क्वैक क्वैक का पिंजरा भी गीला है तो इसके बुखार का रीजन इसका गीला होना है। इसलिए मैं इसको अपने रूम में ले गया और अच्छी तरह इसको ड्राई किया। इसके बाद मैंने इसको कपड़े में लपेटा और टाइलोफर्सिन की 2 चुटकियां इसको ओरली खिला दी। और अब इसको बाहर सहन में छोड़ना इज नॉट एन ऑप्शन, तो मैं इसको ब्रूडर वाले रूम में ले गया और इसको सोफे पर बिठा दिया। और अब कल इसका रिजल्ट आएगा, तो पार्ट 2 के लिए लाइक और फॉलो लाजमी करें।